પાલિકાની પોલ ખુલ્લી થઈ સચિન જીઆઈડીસી વિસ્તારમાં હાલાકી પડી સારો રસ્તો બનાવવાની માંગ સ્થાનિકો દ્વારા કરવામાં આવી છે મોટા મોટા ટ્રકો પસાર થતા હોવાના કારણે રસ્તો બેસી જાય છે मैं पाँच साल से रहता हूँ रोड की ऐसी हालत हो गई है नया रोड बना हुआ है और रोड की ऐसी हालत हो गई है पता नहीं इसमें मटेरियल सही है नहीं है समझ में नहीं आता है मेरी आवाज़ अगर सरकार तक जाए तो कम से कम इस पर ध्यान दें हैं हाँ, जनता के बारे में सोचें ना यहाँ स्कूल है, है ना ही रोड है और ना ही पाइपलाइन पानी का है मैं मांग करूंगा सरकार से कि पानी होने का भी व्यवस्था हो पानी भी यहाँ अच्छा मिलता नहीं है बाहर से खरीद के लोग लाते हैं तो हम यहाँ रहते हैं सरकार के माध्यम से ये कहना चाहेंगे कि यहाँ पर राशन कार्ड वोटर सब कुछ बनना चाहिए ताकि सरकार को सहयोग हम करें और सरकार हमको सहयोग करे थैंक यू मैं संतराम प्रजापति यहाँ सचिन एरिया में सृजी विस्तार का एरिया है गजेरा स्कूल से सृजी से लेके साई भूपत और अशोका इंटरनेशनल स्कूल के पास का रोड है बहुत ही बुरा हाल है इस रोड का और तीन चार महीने ही हुए हैं ये रोड को बने हुए यहाँ पे जगह जगह गड्ढे पड़ गए हैं कई बार गाड़ी पलटी मार चुकी है और कई लोग इसमें गिर चुके हैं आप देख लीजिए सामने से हाल। यहाँ पे बहुत बुरा हाल है रोड रास्ते का म्यूनसिपाल्टी और हमारा प्रशासन यहाँ पे क्यों ध्यान नहीं दे रहा है रोड रास्ता लाइट पानी नहीं है और इसकी व्यवस्था किया जाए हम चाहते हैं और लोगों की सुविधाओं में जो दुर्दशा है इसको दूर किया जाए